ईमो पे अगर किसी को चेंज करना है क्या मतलब रिंगटोन, तो यहाँ पे ईमो पे सेटिंग ईमो पे जाइए, यहाँ पे जो प्रोफाइल दिख रहा है प्रोफाइल पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे सेटिंग में जाइए, उसके बाद फिर नोटिफिकेशन में जाइए और उसके बाद कॉल्स में जाइए और उसके बाद रिंगटोन आप जो भी लगाना चाहते हैं फ़ोन रिंगटोन में जो रहेगा आप लगा सकते हैं। उसके बाद ये फिर अपना प्रोफाइल से यहाँ पे सेटिंग कोई सा भी कर सकते हैं, यहाँ से अपना गैलरी वगैरह से निकाल सकते हैं अपना इंटरनल स्टोरेज से, ठीक है ना। तो सिंपल मेथड है ये, बहुत शॉर्ट।